हेलो माय डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। मैं उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। ये देखिए एनिमल लाइफ एक्सप्लोरिंग, जो अभी हमारे घर के अंदर बकरियाँ बहुत खूबसूरत है, जो अभी आ रही हैं घास खा के। बहुत प्यारी प्यारी बकरियाँ हैं। मेरे चैनल एनिमल लाइफ एक्सप्लोरिंग पर लाइक कमेंट एक सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और मुझे सपोर्ट करें। मेरे चैनल को लाइक कमेंट सब्सक्राइब करें, मुझे थोड़ा ज़्यादा सपोर्ट कर लें। प्यारे दोस्तों, ये हमारे गांव की बहुत खूबसूरत बकरियां हैं, जो अभी आपके सामने कितनी प्यारी प्यारी बकरियां जा रही हैं। क्या अभी आप लोग एक देख सकते हैं कि एक बड़ी सी बकरी आने वाली है, जो आप लोग हैरान हो जाएंगे कि ऐसी बकरी आप लोगों ने कहीं पर भी नहीं देखी।